सत श्री अकाल। पिंड दी सरकार प्रोग्राम लैके हाजर और अज असी जिक्र करांगे पिंड पाना दा, जिस दी आबादी करीब 2500 दे आसपास और इत्थे 1000 दे आसपास जिहड़ी वोटर्स है। अज साडे खास इस प्रोग्राम दे मेहमान है जो कि सरपंच पद दे चुनाव दे उम्मीदवार दे तौर ते मैदान दे विच उतरे है, हरबंस सिंह पाना। सरदार साहब साडे नाल जुड़ रहे, उन्हां दा की विजन है पिंड दे इस चुनाव दे विच उतर नूं लैके, ਕਿਹੜੇ ਮੁੱਦਿਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਉਹ ਚੁਣਾਵ ਲੜ ਰਹੇ ਆ, ਪੂਰੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪਾਨਾ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਸਰ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ 'ਤੇ। ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ, ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਕੰਮ ਛੱਡ ਕੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹੋ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਇਹ ਦਿਲੋਂ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਹਾਂ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਰ। ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪਿੰਡ ਪਾਨਾ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਕ ਸਾਲ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਜਿਹੜਾ ਕਾਰਜਕਾਲ ਰਿਹਾ 5 ਸਾਲਾਂ ਦਾ, ਇੱਕ ਵਾਰ ਤੁਸੀਂ ਨਿਰਵਿਰੋਧ ਸਰਪੰਚ ਹੋਣੇ ਗਏ, ਉਹ ਦੇਖਿਆ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਭਰੋਸਾ ਯਕੀਨ ਮਤਲਬ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹੈ, ਕਿਹੜੇ ਮਨਸੂਬਿਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਚੁਣਾਵ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਤਰੇ ਹੋ, ਕੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਵਿਜ਼ਨ ਹੈ? ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਪਿਛਲਾ ਕਾਰਜਕਾਲ ਰਿਹਾ, ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੇ ਪਿੰਡ ਵਾਸੀਆਂ ਨੇ ਸਰਬਸੰਮਤੀ ਨਾਲ ਸਰਪੰਚ ਬਣਾਇਆ ਸੀ ਔਰ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਵੀ ਮੈਂ ਸਰਬਸੰਮਤੀ ਨਾਲ ਹੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। ਕੋਈ ਵੀ ਪਿੰਡ ਦਾ ਬੰਦਾ ਰਾਤ ਨੂੰ ਦਿਨ ਜਦੋਂ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਕੰਮ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ, ਮੈਂ ਚਾਹੇ ਬਿਮਾਰ ਹਾਂ ਚਾਹੇ ਮੇਰਾ ਘਰ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ, ਮੈਂ ਛੱਡ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਰਿਆ ਔਰ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਰਾਜ਼ੀਨਾਮੇ ਕਰਵਾਏ। ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਲੜਾਇਆ ਨਹੀਂ, ਭੈਣ ਨੂੰ ਭਰਾ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਲੜਾਇਆ, ਪਿਓ ਨੂੰ ਪੁੱਤ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਲੜਾਇਆ, ਭਾਈਚਾਰੇ ਨੂੰ ਕਾਇਮ ਰੱਖਿਆ। ਤਾਂ ਇਹ ਸਭ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਮੇਰਾ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵੀ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਪਿਛਲਾ ਕਾਰਜਕਾਲ ਸੀ ਉਦੋਂ ਵੀ ਵਧੀਆ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਵਾਂ, ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਦੀਆਂ ਜੋ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਨੇ ਜੋ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਸਿਸਟਮ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਸੁਧਾਰ ਆ ਜੇ। ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਪੁਰਾਣਾ ਭਾਈਚਾਰਾ ਸਾਡਾ ਪਿਤਾ ਪੁਰਖੀ ਭਾਈਚਾਰਾ, ਦਾਦਿਆਂ ਪੜਦਾਦਿਆਂ ਦਾ ਭਾਈਚਾਰਾ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਮੁੱਠ ਸਾਡਾ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ ਸਾਰਾ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਖਹਿਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਗਰੇਵਾਲ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਸਿੱਧੂ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਆਦੀਵਾਲ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਮਾਨ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਚੌਲੀਆ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਗੈਂਦਰ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਇੱਕ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਬੇੜਵਾਲ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਜਾਖੜ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਇੱਕ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ, ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਉਸ ਨੂੰ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਵਧਾ ਕੇ ਲਿਜਾਵਾਂਗਾ ਹੋਰ, ਔਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜਾ ਵਧੀਆ ਸਿਸਟਮ ਦੇ ਕੇ ਪਿੰਡ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਬਿਲਕੁਲ ਪੀਸਫੁਲੀ ਕਰਕੇ, ਜਿਵੇਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਮੇਰੇ 5 ਸਾਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਵੀ ਥਾਣੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਰਚਾ ਨਹੀਂ ਗਿਆ, ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਨੇ ਤੰਗ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ 'ਤੇ ਕੋਈ ਪਰਚਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਅਤੇ ਉਸ ਮੈਂ ਉਦੋਂ ਵੀ ਵਧੀਆ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਊਂਗਾ, ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦੀ ਨਜਾਇਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕਿਸੇ, ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਅਫਸਰ ਵੀ ਕਿਉਂ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਉਹਦੀ ਵੀ ਦਖਲ ਅੰਦਾਜ਼ੀ ਮੈਂ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕਰੂੰਗਾ ਪਿੰਡ ਵਾਸਤੇ। ਔਰ ਪਿੰਡ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਪੰਚਾਇਤ ਦਾ ਐਕਟ ਹੈ, ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਐਕਟ ਹੈ, ਇੱਕ ਸਮਾਜ ਦਾ ਐਕਟ ਹੈ, ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸਮਾਜ ਦੇ ਐਕਟ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲੂੰਗਾ, ਸਮਾਜਿਕ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਮੈਂ ਪਿੰਡ ਦੇ ਕੰਮ ਕਰੂੰਗਾ, ਨਾ ਕਿ ਮੈਂ ਪੰਚਾਇਤੀ ਐਕਟ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਕੰਮ ਕਰੂੰਗਾ। ਸਰ ਕੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਜਿਹੜੇ ਮੁੱਦੇ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮੁੱਦਿਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਪਾਇਆ, ਉਸ ਵਕਤ ਤੁਸੀਂ ਕਰਨ ਦੀ ਯਤਨ ਕੀਤਾ ਜਾਂ ਫਿਰ ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇ ਅਣਦੇਖਾ ਕੀਤਾ, ਪਰ ਹੁਣ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਕਿਹੜੇ ਮੁੱਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਚੁਣਾਵ ਮੈਦਾਨ? ਮੁੱਦੇ ਬਹੁਤ ਨੇ, ਸਿੱਖਿਆ ਦਾ ਮੁੱਦਾ, ਸਾਡਾ ਸਕੂਲ ਆ ਜਿਹੜਾ ਅਪਗ੍ਰੇਡ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਸਾਡੀ ਡਿਸਪੈਂਸਰੀ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਕਿ 2 ਵਾਰੀ ਪੈਸਾ ਲੈਪਸ ਹੋ ਗਿਆ ਬਿਲਡਿੰਗ ਬਣਨ ਦਾ, ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਵਧੀਆ ਬਿਲਡਿੰਗ ਬਣਦੀ, ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਹੋਸਪਿਟਲ 'ਚ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਹੁੰਦੇ। ਮੈਂ ਪਿਛਲਾ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਟਰਮ ਰਹੀ ਹੈ ਤਾਂ 5 ਸਾਲ ਜਿਹੜੇ ਆ ਸਾਰੇ ਜਿੰਨੇ ਡਾਕਟਰ ਸੀ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਵੈਦ ਸੀ, ਚਾਹੇ ਉਪ ਵੈਦ ਸੀ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਨਰਸ ਸੀ, ਪੂਰਾ ਮੁਕੰਮਲ ਸਟਾਫ ਰੱਖਿਆ ਮੈਂ ਸਕੂਲ 'ਚ ਵੀ ਔਰ ਹਸਪਤਾਲ 'ਚ ਵੀ। ਤਾਂ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਇਹਦੀ ਬਿਲਡਿੰਗ ਬਣਾਊਂਗਾ, ਸਕੂਲ ਨੂੰ ਅਪਗ੍ਰੇਡ ਕਰੂੰਗਾ, ਪਸ਼ੂ ਹਸਪਤਾਲ ਦੀ ਬਿਲਡਿੰਗ ਬਣਾਊਂਗਾ, ਰੈਜੀਡੈਂਸ ਬਣਾਊਂਗਾ ਡਾਕਟਰਾਂ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਸਤੇ, ਇਹ ਮੇਰਾ ਇਸ ਹੁੰਦਾ। ਦੂਜੀ ਕਈ ਇਹਦੇ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਮੈਥੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਇੱਕ ਸਿਸਟਮ ਆਇਆ ਜਿਹੜਾ ਨਰੇਗਾ ਆਈ, ਇਹ ਮੈਥੋਂ ਬਾਅਦ ਆਈ ਹੈ। ਨਰੇਗਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਧਾਂਦਲੀਆਂ ਨੇ, ਬੰਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਦਿਹਾੜੀ ਲਾਉਂਦਾ, ਪੈਸੇ ਕੋਈ ਹੋਰ ਲੈ ਜਾਂਦਾ, ਅਗਲੇ ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੇ, ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਪ੍ਰੋਪਰ ਚੈਨਲ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਸਿਸਟਮ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ, ਸਰਕਾਰ ਇਹ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘੱਟੋ ਘੱਟ 150 ਦਿਨ ਦੀ ਦਿਹਾੜੀ ਮਿਲੇ, ਅਤੇ ਉਹ 150 ਦਿਨ ਦੀ ਹੀ ਮਿਲੂਗੀ। ਅਗਰ 150 ਜਗ੍ਹਾ ਅਗਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 15 ਦਿਨਾਂ ਤੱਕ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ ਤਾਂ 15 ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰੀ ਪੱਤਾ ਹੈ ਜੋ ਕਿ ਐਕਟ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਹੈ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਕਰੂਗਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਜਿਵੇਂ ਪਿੰਡ ਦੀ ਪਾਣੀ ਦੀ ਸਮੱਸਿਆ, ਛੱਪੜ ਦੇ ਪਾਣੀ ਦੀ ਸਮੱਸਿਆ, ਗੰਦੇ ਪਾਣੀ ਦੀ ਸਮੱਸਿਆ, ਨਾਲੀਆਂ ਦੀ ਸਮੱਸਿਆ,
उन्हां नूं मैं दूर करूंगा। इस तों इलावा जिवें साडे बीमा दा सौदा है, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है, तां असीं सारा पिंड बैठ के एक कमेटी गठित करके जिहड़ी कि सारे इस सिस्टम नूं चलाऊगी उह बणावांगे। कि क्रॉप कटिंग दा जिहड़ा सब तों वधिया सोल्यूशन होगा भी पटवारी भी नाल आऊगा ते मेरे पिंड दी जिहड़ी कमेटी उह वी नाल होऊगी तां कि उहदे च किसे किस्म दी धांधली ना हो सके। वो धांधली नूं रोकूंगा ते उन्हां दा हर किस्म दा जिहड़ा लोकां दा सहयोग दे के मतलब पिछे नालों मैं वधिया करन दी कोशिश करूंगा और वधिया करूंगा। तो मैं जिहड़े नगर निवासियां नूं बहुत बहुत धन्नवाद करदा, अरदास करदा कि मेरे कीते हुए कम्मां नूं याद रखदे हुए मेरे जो भी मैं अज तक लोकां दी सेवा करी है ते मैनू मेरे पिंड वासियां दे बहुत वड्डा भरोसा है और मैनू बहुत ही चंगा साथ दे रहे ने और मैं इन्हां दा बहुत बहुत धन्नवादी हाँ। इस तरह मेरे जिहड़े विजन है मुद्दे ने वो शिक्षा होगी, स्वास्थ्य होगी, सेहत होगी, जिहड़ियां गलियां कोई गलत बणियां जां गलियां नालियां दा सिस्टम नहीं है वह बनाऊंगा। दूजी जिहड़ी वड्डी गल आ नौजवानां वास्ते तां कि नौजवान जिहड़े साडे उह नशे वाले पासे ना चले जाण, उन्हां नूं नशियां तों रोकण वास्ते मैं जिहड़ा खेडां दा प्रबंध करूँगा, स्टेडियम बनाऊँगा जिहदे च कि हर किस्म की सुख सहूलत होगी खेडण वास्ते, मतलब हर तरह का जिहड़ा बच्चा हर तरह की गेम उत्थे खेड सके, ओपन जिम भी हो सकती है, हर तरह का जिहड़ा उत्थे एडिटोरियम हो सकता है ते उत्थे जिहड़ा पूरा वधिया जिहड़ा है जिवें बच्चों ने कोई मिलटरी वास्ते तैयारी करनी है, कोई फोर्स वास्ते तैयारी करनी है, उस किस्म के ट्रैक भी जिहड़े मैं उत्थे बनाऊँगा। एक जिहड़ी मेन गल है बजुर्गों वास्ते मैं मतलब बहुत ही वधिया पार्क, बहुत ही वधिया पार्क जिहड़ा मेरे दिमाग के अंदर है भी मैं केड्डा वधिया पार्क बनाऊंगा जिहड़े कि लोग जो सुबह उठते हैं जान उत्थे जिहड़े लोगों की जिहड़ी मानसिक स्थिति है वधिया होवे। मतलब दूजी गल भी जिवें हरियाली है मैं हर जगह के उत्ते जिहड़ियां सड़कां ने साडियां उन्हां दे उत्ते बहुत वधिया पौधे ला के जिहड़ा पर्यावरण जिहड़ा मैं बहुत वधिया बना के तां कि जिहड़ी साडी हवा साफ रहे, इस किस्म के विजन नूं मैं लैके चलूँगा। और जिहड़े गुलाबी और पीले कार्ड है मेरे पिंड के बहुत जरूरतमंद बंदियां दे जिहड़े गुलाबी ते पीले कार्ड रह गए जिन्हां नूं कि अगर मैनू मेरा पिंड वाले मैनू सेवा बख्शणगे तां सब तों पहला मेरा काम यह होगा भी जिहड़े जरूरतमंद बंदियां दे पीले ते गुलाबी कार्ड बन और जरूरतमंद बंदियां नूं जिहड़ा जिहड़ा मकान घट्टो घट छत जरूर मिले। ये चीज़ जिहड़ी है जे पिछलियां रहियां जी, जे किसी बंदे ने बेचारे ने मेहनत मजदूरी करके पक्का मकान बना लिया उत्थे लिख दिंदे जी इहदा तां मकान पहला ही पक्का है, भी जे किसी ने मजदूरी करके बना लिया तां उहदा हक तां नहीं मारिया जाणा चाहिए, उहने किन्ने साल तां इंतजार कीता होणा। हाँ दूजी गल जिहड़ी मैं सब तों गल है भी जिहड़े घट गिनती आ असीं सिख कौम आ जिहड़ी घट गिनती च है, मैं पहला भी कोशिश करी सी असीं सारे हरियाणे वास्ते घट गिनतियां वास्ते जिहड़े मकान लै के आए सी डॉक्टर मनमोहन सिंह तों और उहदे च कुछ राजनीतिक कारणां करके जिहड़े उह लैप्स हो गए और उन्हां नूं दोबारा फिर चालू करके हर बंदे नूं जिहड़ा मकान मिले चाहे उहदे कोल पीला कार्ड भी नहीं उहनूं भी मिले। मेरे जिहड़े समें दे दौरान उस टाइम मैं जिहड़े मकान बनाए कुछ मकान मैं उहो जिहे भी बनाए जिन्हां दे पीले कार्ड भी नहीं सीगे, उह मकान भी मैं बनाए। जिहड़े नायक बरादरी है इहनां नूं बेचारियां नूं कुछ नहीं मिलदा सी तो मैं दिल्ली तक पहुँच करके उत्थों का जिहड़ा कमीशन आ उन्हें इत्थे बुलाया इन्हां दे घरां च लग्या इन्हां दी सारी कराई जिहड़ा कि अज्ज इन्हां नूं कुछ ना कुछ मिल रहा बेचारे नहीं इन्हां नूं कुछ नहीं मिलता सी बी सी वालिआं नूं एस सी नूं मिल जांदा थोड़ा बहुत बी सी नूं तो बिल्कुल ही नहीं सीगा। वह सारा दुआरा उन्होंने रिपीट करा के मैं उन्होंने घर दिखा के उन्होंने इन्हों का सिस्टम दिखा के इन्हों का रहन सहन दिखा के बेचारियां का तो फिर आ जिहड़ा सिस्टम हुण इन्हां दा चलिआ। तो उस तों बाद जिवें पानी की समस्या है मैं वाटर वर्क्स की जिहड़ी टैंकी बनाऊँगा तो वधिया जिहड़ा सिस्टम बना के ना पानी का भी ये नहीं है भी जो उधरों बंद करता उधरों चलाता ट्यूबवैल का चलाता वह चलाता, कोशिश मेरी ये होगी भी मैं इन सिस्टम नहर च वधिया मोगा लवा के जिवें मोटर लगी होर वधिया करके भी जिहड़ा सानूं तकरीबन साफ पानी ही मिले। तो मैं इत्थों का जिहड़ा प्रबंधक है कोई एस डी ओ है कोई जे ई है उन्होंने संपर्क च लैके इन्हों दवाई वगैरह पानी यदि साफ सफाई करनी वो जिहड़े काम है सारे मैं करूँगा। तीजी गल जिहड़ी है मेरी पिंड दा भाईचारा मेरे वास्ते अहम है, मेरे वड्डे बजुर्ग है वह मेरा इष्ट है बच्चे है मेरे, मैनू इस गल दा माण है भी अज मैं पिंड च जाना हर बच्चा मैनू सत श्री अकाल बुलाउंदा है, हर माता भैन मैनू बुलाउंदी है, इस वास्ते मैं पिंड वासियां दा बहुत बहुत ही धन्नवादी हाँ।
भी मैं पिंड जाना, हर बच्चे ने मैं सत श्री अकाल बुलाई, हर माता ने मेरे सिर पर हाथ रखना, हर भैन ने मैं सत श्री, तो मैं ये मान जिहड़ा लोगों ने मैं दिता है इनू मैं कदे भी टुटन नहीं देऊंगा। दूजी गल जिवें साडे वाला सिस्टम चोरियां वाला चल पिया, पैसे खोहण वाला चल पिया, इहनू मैं बिल्कुल जिहड़ी बाहरी इंटरफेयर है ना लोगों की, बाहर दे लोगों की, इधरों मोटरसाइकिल लैके आ गया, इधरों कार लैके आ गया, इधरों जीप लैके आया, और इहनू बंद करके ना मैं तो जिहड़ी ये सुरक्षा का पुख्ता प्रबंध करूँगा। मैं पहला भी आपदे पांच साल च रहा, मैं रात नूं भी गश्त करता रहा पिंड च, और मैं कोई मिलता सी मैं उन्हूं पुछदा सी भी तू कितों आया कितने जाना, तो ये चीज़ा जड़ियाँ मैं पहला नहीं होने दतियाँ और हूँ भी नहीं होने देंगे। उन्होंने बिल्कुल ये नहीं है भी कोई बीबी है भावें कल ही तुरी जाए किसी की हिम्मत नहीं होगी कोई वो बंदी उंगल भी चक के देख इज्जत दा जिहड़ा इन्ना वधिया मैं सिस्टम बना दूंगा, जिहड़े माड़े लोग बाहर तो आउंदे है उन्हां दी हिम्मत नहीं पऊगी पाने च बढ़न दी, समझे इस किस्म का जिहड़ा मेरा विजन है। तो दूजी मेरी गल है भी जिवें अज दा मॉडर्न युग है उहदे मुताबक सानू सीसीटीवी कैमरे जिहड़े चौंक च मेन थावां ते तां कि पिंड च कोई किसी किस्म की कोई वारदात जां किसी किस्म की कोई अणहोणी हो जाए, क्योंकि अजकल जे सानू एविडेंस भी चाहिए तो ये चीज़ा चाहिए, अजकल गवाही वाली गल नहीं, अज एविडेंस जिहड़ा इत्थों मन्निया जांदा तो वह भी जिहड़े मैं सारे चौंकां च मेन जगह ते जिहड़े सीसीटीवी कैमरे दा उहनां दा मैं प्रबंध करूँगा। तो बिजली है, बिजली दे मुद्दे ते जिहड़ियां तारां ढिल्लियां ने आम एक्सीडेंट हुंदे ने, किते ट्रांसफार्मर नहीं है, किते ट्रांसफार्मर सड़िया पिया है, बिजली वाले दो दो दिन आके बंदे नहीं, वो चीज़ जिहड़ा मैं प्योरिटी दे हिसाब ते लोकां नूं मैं कदे किस किस हुंदी इह नहीं है भी कोई छोटा ट्रांसफार्मर सड़ गया तो चार दिन आवे ना, चौबी घंटे के अंदर अंदर ट्रांसफार्मर जिहड़ा मैं मतलब मेरा मैं होर कुछ नहीं करना, मैं आपदी जिंदगी जो आनंद लैना मैं लै चुकिया, जो मैं परिवार के काम करने से मैं कर चुके, मैं सिर्फ तो सिर्फ आपदे पिंड दी जनता वास्ते आपदे भरावां वास्ते आपदे बच्चों वास्ते आपदियां भैणां वास्ते मेरा जीवन समर्पित है, मैं इन्हां सारा जीवन है जिहड़ा लोगों की भलाई ते लाउणा। तो बुढ़ापा पेंशन जिवें है ना बड़े दुख की गल है, मैनू भी साढ़े बजुर्ग है बेचारे इतों खोखर जाते, कोई सड़क नहीं, कोई बस नहीं, कोई साधन नहीं, बड़े दुखी होंगे। जिहड़ी बुढ़ापा पेंशन ऑन रिकॉर्ड जिहड़ो सरकार ये कहिंदी भी उन्हूं घरे जाके दे के आओ, उहदा मैं प्रबंध करूँगा कि बुढ़ापा जिहड़ा बजुर्ग नूं मंजे ते बैठे नूं पेंशन मिले, ना कि वह बेचारा गलियां 'च धक्के खांदा फिरे जां बैंकां 'च धक्के खांदा फिरे। इस सिस्टम दा मैं बहुत जल्दी और छेती सुधार करूँगा। मनरेगा दा ही ते इक जिहड़ी साडी काफ़ी चिर तों चल रही है अनाज मंडी दी, कदे उह कह दिंदे जी मंजूर हो गई, कदे कह दिंदे जी नहीं हुई, उहदा सारा मैं रिकॉर्ड दा पता करके वी उहदी पोजीशन कित्थे है, स्टेटस की है उहदा, कित्थे रुकी हुई है, किवें रुकी हुई है, उहदी सारी चीज़ नूं मैं कह के ते मैं जल्दी तों जल्दी उहदा जिहड़ा मतलब सिस्टम नूं बणा के तां कि सानूं जिहड़ा 12-13 जां 20 किलोमीटर फसल लै के ना जाणा पवे, तां साडा जिहड़ा सिस्टम इत्थे ही रहि जाए, इत्थे ही साडी फसल वेखे, और साडे पिंड दे लोकां नूं भी किसे नूं रुजगार मिले, किसे नूं तोले नूं रुजगार मिले, किसे नूं मजदूर नूं रुजगार मिले, कोई आपदा लसेंस बना के आढ़त दा कम करे बच्चा कोई, तां उह मंडी नाल इह चीज़ां दा भी सानूं फायदा हो। फिलहाल तुसी जनता दे विच जो जा रहे हो बहुत छोटा जिहा पिंड, तुसी कहा कि पहला ही भाईचारे की मिसाल इस पिंड ने हमेशा दिती है, किस तरीके का रिस्पोंस या रुझान आप कहीए इतों की आवाम का थोड़ा मिल रहा है? नहीं मैं देखो जी मैं जिहदे कोले भी जाना ना वो मेरा पिछला काला कार्यकाल याद करता है, और सब तो वड्डी गल है हर बंदा ये कहिंदा भी देखो काम वास्ते तो सानू हरबंस कोले जाना पैंदा, सरपंच कोई बन जाए फिर असीं इहनू क्यों ना बणीए, क्योंकि किसी नूं छोटा कम है, किसी नूं वड्डा कम है, किसी का झगड़ा है, किसी का रिश्तेदारी जी झगड़ा है, तो उत्थे मेरे को आना और मैं जिन्ने योगा अगले दे नाल जाना और कोशिश करदा भी अगले दे मसले नूं हल करन दी, राजीनामा कराउण दी, ना कि थाने ले जाण दी, ना कि लड़ाई कराउण दी, ना कि किसी तों। मेरा अज तक दा रिकॉर्ड है भी देखो आम लोग कहिंदे जी करप्शन बड़ी है, रिश्वत बहुत लैंदे है, अज तक मैं कदे किसी भी बंदे दा कम रिश्वत नाल नहीं कराया कदे भी किसी महकमे च, मैं जाना अफसर मेरा सत्कार करते, मेरा काम भी करते, जिदे नाल भी मैं जाना मेरा काम होंदा है।
और लोगों भी तकरीबन इस किस्म का विश्वास है भी यार हम साढ़े इतने कोई लड़ाई या झगड़ा हो जाए तो जो मैंने कोई सद के लिया जी कोई पहले गया हरबंस आ गया यार हूँ थाने का नहीं जाती गल ये तो इतें ही मुकूगी वो पिंड हर किस्म के लोग होंगे कई एवं कहते यार कितों आ गया ये यार ये तो हम थाने तो जान नहीं देना आप मसा लड़ाई से तो मतलब मेरा जो सिस्टम है कदें भी मैं ये नहीं कहूँगा भी कोई थाने जाए कोई किसी के परिवार से झगड़ा हो किसी के परिवार से लड़ाई हो नहीं उन्होंने बिल्कुल उदों भी वधिया ढंग ना सर किन्ने आश्वस्त हो अपनी जित को लेके जिहड़ियां तुसीं उम्मीदां देखियां पिंड दे लई लगता है इस बार उम्मीदां दे उत्ते लोग सवाया करके तो देखो जी मैं ए लग रहा भी लोग जो मैं रिस्पोंस दे रहे हैं जो मैं जाना लोगों के कहते जो मैं दसते भी मैं पता भी नहीं होंगे मैं भुल जाता कई कामों भी जी तुम साम किया इस वास्ते असी वोट देनी है तुम सायदा किया इस वास्ते सू वोट देनी है तुम जी सा इस किस्म का कम सा हो नहीं रहा अभी थोड़े को गए तो दो मिनटों के अंदर साम करवा के दिता वो जो लोग मेरे न गल करते मैं बड़ी खुशी होंगी उस गल की भी यार लोगों ने मेरी गल न मेरे किते मेरे कमां लोग सराह रहे हैं तो लोग ये चाहते भी इस किस्म के बंद दोबारा फिर असं लैके उसे अगे तो उ पाना बना दीए जिहड़ा अज तो 20-22 साल पहला से जिहड़ा अमन वाला पाना से जिहड़ा शांति वाला पाना से जिहड़ा कदे इत्थे पाने च पुलिस ही नहीं आई सी मेरे टर्म के दौरान कदे पुलिस नहीं आई सी कदे भी एक बार भी कोई कह दे पुलिस नहीं आई सगों अफसर जिवें डीसी है जदों का पिंड बनया सी मेरे टर्म के अंदर ही डीसी आए नहीं कदे आए ना पहला आए ना बाद च बी के पाणीगिरी आया अवतार सिंह आया होर आए जिन्हें भी सरसे के डीसी कोई भी प्रोग्राम रखना हुंदा उन्होंने तो मेरा उन्होंने जिवें मैं कोई भी काम करना मैं कोई कमरा बनाना मैं कोई नाली बनानी है मैं कोई खाल बनाना मैं स्पैशल इनवाइट करता जी मेरा चैक करो आके अगर कोई कमी है तो कढ़ो ये और वह विजिट कर दे सर तुम वक्त कढ़िया बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत बहुत शुभकामना बहुत बहुत धन्यवाद तुम आपका कीमती समा छ जोड़ा मैं माण बख्शे है मैं लोगों के रूबरू किया लोगों मेरी गलबात करवाई है मैं थोड़ा बहुत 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 धन्यवादी साढ़े नाल सन पाना तो सरदार हरबंस सिंह जी पाना जिन्हों के कोल सिर्फ मैनीफेस्टो नहीं है बल्कि अजिहे शख्स है जो किसी भी काम नूं करन दा मादा रखते हैं क्योंकि यकीनन तौर पर अक्सर मुद्दे जिहड़े गौण हो जाते हैं और सरपंच सिर्फ तो सिर्फ चुनाव लड़न तक ही अपना जोर लगाते हैं पर पाना साहब की सब तो वड्डी खूबसूरती है कि इस तो पहला भी उन्होंने जदों अपनी एक सरपंची दे दौरान टर्म के दौरान लोगों सुख सुविधावां दित्तियां उन्होंने लोग अज भी कायल है क्योंकि काम करन दा उन्होंने कोल तजर्बा है लगन है और पिंड नूं सिर्फ तो सिर्फ भाईचारे की मिसाल और हर पक्षों मजबूत करना उन्होंने सब तो वड्डा नेक इरादा है खैर ये तो इतों की जनता जो कि 12 नवंबर नूं एक एक वोट पा के ये ऐलान करेगी कि इस बार पाना की जिहड़ी सरपंची है वह किस शख्स के सिर सजन वाली है थोनों भी अपील करते हैं ज़्यादा ज़्यादा वोट की जिहड़ी तुसी जिहड़ी सपोर्ट है वह करनी है और घरां चों निकल के 100% जिहड़ा मतदान है वह जरूर करना है अगली बार किसी नए प्रोग्राम विच नए चेहरे के नाल फिर होगी मुलाकात बहुत बहुत धन्यवाद